हेलो नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ बदलते मौसम में कैसे बचें सर्दी, खांसी और फ्लू जैसी बीमारियों से। जानिए खास उपाय। नंबर 1, दिन भर खूब पानी पिए, लेकिन पानी उबला हुआ हो इस बात का ध्यान रखें। कम से कम 6 से 7 गिलास लिक्विड डाइट जरूर लें। नंबर 2 दोस्तों, लहसुन और मिर्च को भोजन में शामिल करें। लहसुन गर्म होने के साथ ही एंटीबैक्टीरियल होता है और मिर्च में कैप्सिसिन नामक तत्व पाया जाता है जो नेजल और साइनस कंजक्शन ठीक करने में सहायक होता है। नंबर 3, विटामिन सी युक्त फल और सब्जियों का प्रयोग अधिक से अधिक करें। मशरूम, नींबू और शहद को डाइट में शामिल करें। नंबर 4, जिंक युक्त भोजन पदार्थों का भरपूर प्रयोग करें। दही, साबुत अनाज को भोजन में शामिल करें। दोस्तों ऐसे और भी कई आयुर्वेद में बताए गए माने हुए सुप्रसिद्ध रोजमर्रा जीवन में काम आने वाले कारगर पढ़ने और लाभ प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और